हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? सब ठीक है। आज मैं आपको बताना चाहूँगा कि वैद्य लोग, हकीम लोग जो है, जो पुरानी मर्ज हो जाती है तो मांस खाने को बताते हैं। वैसे तो हमारे समाज में मांस को अपवित्र बताते हैं, लेकिन वैद्य हकीम लोग जो है मांस को खाना बताते हैं। लेकिन जो है मांस कितने प्रकार का है ये भी तो हम लोगों को जान लेना चाहिए। मांस जो है आयुर्वेद में लिखा है, मैं आपको बताऊँगा, 2 प्रकार का है। एक जो है मांस बर्रो दिधाग्यो जांगलो अनूप भेदता। मांस के 2 ही भेद हैं, एक जांगल्य है, दूसरा अनूप है। और बहुत से लोग वैद्य लोग बताते हैं कि बकरे का मांस खाओ। ठीक है, बकरे का मांस खाते हैं तो बकरे के मांस के गुण क्या हैं वो भी दिया है आयुर्वेद में कि छाल गो बक्र छागो बस्तो अजा छेल कहा स्तुम्भा अजा छाबो स्तुम्भा चाप छेल कहा। यह संस्कृत में बकरे के नाम है। गल स्तनी छागमासम स्नग्धो स्वादुपाकम त्रिदोषनुत शीतमदाह आजा सुसुतस्य वालस्य मासम पीनस नाशनम। ये बकरे के गुण जो हैं वो पीनस, नाक के रोगों को नष्ट करता है। आजा सुसुतस्य बालस्य मासम, यदि बकरे के बच्चे की बात की जाए, बकरी के बच्चे की बात की जाए तो आजा सुसुतस्य बालस्य मासम पीनस नाशनम, ये नाक के रोगों को नष्ट करता है। और दिया है कि शुष्का से अरुचे से हेत मैग्नेस्ट दीपनम, शुष्कीपन जिसको कहते हैं, शुष्कीपन, कांस मतलब खांसी, शुष्का से अरुचे जो अरुच जिसको कहते हैं, से हित मैग्नेस्ट दीपनम जिसको कहते हैं शेष रोग, हमारे आयुर्वेद में उसको शेष रोग और राज रोग उसको कहते हैं, जिसको टीबी रोग कहते हैं। ये बकरे के गुण हैं। जिस तरीके से जो है बकरा तो बहुत से लोग खाते हैं तो बकरे के गुण भी आपको जान लेना चाहिए। ये बकरा जो है हमारे लिए अत्यंत हितकारी है, स्वाद में मीठापन है, अच्छा है, बलदायक है, ये ताकत को पहुंचाता है। ज़्यादातर बहुत से लोग जो है इसको बकरे को मतलब जो मीट को ही खाते हैं, तो इसलिए जो है बकरे के गुण हम लोगों को मान लेना चाहिए कि बकरे में गुण क्या है। तो उसी तरीके से आप जो है वैद्य लोग बताते हैं कि मांस आप खाओ, ठीक है मांस आप खाइए, लेकिन जो उसके आप गुण भी जान लो, इसमें गुण क्या है। तो इसीलिए आयुर्वेद में इसको दिया है कि छाल गो बक्र छागो बस्तो अजा छेल का, अजा माने बकरा होता है, स्तुम्भा अजा छागो स्तुम्भा चाप छेल का, ये संस्कृत में नाम है। गल स्तनी साग मासम, गल स्तनी छाग मासम स्वादुपाकम त्रिदोषनुत, ये तीनों दोषों को नष्ट करता है। 3 दोष कौन है? बात पित्त कफ, आयुर्वेद में दिया है बात पित्त कफ जिसको कहते हैं सर्दी गर्मी बादी, ये 3 ही दोष होते हैं। और रामायण में भी लिखा है कि प्रीति करई जई तीनों भाई उपजई सन्निपात दुखदाय, यही 3 दोष हैं जिसको कहते हैं बात पित्त कफ। तो आजा सुसुतस बालस्य मासम पीनस नाशनम, ये बकरी का जो बच्चा है ये पीनस नाक के रोगों को नष्ट करता है। इसलिए जो है मांस वर्ग में आयुर्वेद में यथाक्रम से दिया है कि मांस को यदि हम खाते हैं तो जो है हमारे रोगों को नष्ट करता है। ये 2 प्रकार का है, मांस बर्रो दिधाग्यो जांगोलू अनूप भेदता। अगले वीडियो में फिर आपके लिए हाजिर हूँ, तब तक के लिए जय श्री राम।